दू टुकी हो खदाए राजा। भाई मैंने सुना तुझे इंग्लिश बहुत आती है। हाँ भाई कुछ भी पूछ ले, काट रखी काट। अच्छा चल ये बता कि मोटी लड़की वापस आ रही है, इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे? मोटी लड़की भाई गोलमाल रिटर्न। तोरा माई के रे मरले कहे रे, सुन ना तोरा माई के सारे फेन मारता रे तोरा माई के। सारे पहले बतिया सुन तोरा माई के, सारे वही बेरा से मारता रे तोरा माई के तबियत खराब बा। বড় লোকের বেটি লো লম্বা লম্বা চুল এমন মাথায় বেঁধে सास गाली देवे ससुर चुम्मा लेवे ससुराल गेंदा फूल। बोले लू हवा से मधम सरी टपकेला, धरतिया कवारी में मन हमरो लपकेला। ए पूजा एगो बात कही कही सब देखलू के हुआ गली में नहीं खे, हमरा के देखी देखी ना गेलू वही खे। बैग नतिया देइले में कई चटवा घुस जाला। लाला का दुपट्टा तोरा मौसी के तोरा मौसी के। छेदीलाल डायलॉग है, रात में तो कुत्ते जगा करते हैं, हम तो दिन में जगते हैं। तो रेडी? यस सर। 3, 2, 1 एक्शन। रात में तो रात रात अगल से चूमैहा भाभी बगल से चूमैहा। चल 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 उठ। चल चल चल, कहाँ चलेगा? चल अबे चल, अबे चल ना। अब तब लगा बेलू तूली बिस्टी ले ला यारा डिस्टी खुशबू जिला टॉप लागेलू खुशबू कमरिया कमरिया खुशबू डीजे डीजे खुशबू। हाँ तो बताओ 10,000 रुपया लेब कि बीबी? बीबी। काका तू बताओ 10,000 रुपया लेब कि राम चली? बबुआ ई दोनों ना मिल जाई? दोनों लेब। आई गैया रे गैया कमरिया टूटल, देही कपार में बकर दिया उठल। काम उल्टा सीधा बेवफा करेला, काम उल्टा सीधा बेवफा करेला।